हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका गिरोहल चैनल में। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे यह निवेदन है कि आप मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियो की सभी जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको सूखी खांसी से राहत पाने के लिए घरेलू उपायों के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सर्दी जुकाम का होना आम बात है, लेकिन इस बदलते मौसम में सूखी खांसी आपके लिए परेशानी का सबब बन सकती है, खासकर जब कोरोना महामारी का खतरा हर तरफ हो। ऐसे में सर्दी जुकाम से भी डर लगने लगता है कि कहीं ये कोरोना का शुरुआती चरण तो नहीं है। कई आयुर्वेदिक उपचार और नुस्खे आपको सूखी खांसी से जल्द राहत दिला सकते हैं। आइए जानते हैं कि सूखी खांसी को ठीक करने के ऐसे ही कई कारगर घरेलू नुस्खों के बारे में। सूखी खांसी को ठीक करने के इस नुस्खे के लिए आपको चाहिए शहद, अदरक और मुलैठी। यह सभी चीज़ें हर रसोई में बड़ी आसानी से मिल जाती हैं। इन सभी चीज़ों में हीलिंग प्रॉपर्टी मौजूद होने से यह आपकी खांसी ठीक करने के साथ इम्यूनिटी बूस्ट करने में भी आपकी मदद करती है। दोस्तों, अदरक फ्लेगम एंटीमाइक्रोवायरल गुणों से भरपूर है। शहद में डेम्यूल्सेंट गुण होने से ये आपके गले को राहत पहुंचाता है। इनके अलावा मुलैठी खांसी को ठीक करने में काफ़ी मददगार होती है। सूखी खांसी को ठीक करने के लिए आपको सबसे पहले एक चम्मच शहद में ज़रा सा अदरक का रस मिलाकर पी लें। उसके बाद अपने मुंह में मुलैठी की छोटी सी डंडी रख लें। ऐसा करने से आपका गला नहीं सूखेगा। मुलैठी सूखे गले और खराश से राहत दिलाने का काम करती है। इसके अलावा 2 चम्मच शहद को आधे गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर पिए। रोज़ाना इस नुस्खे को अपनाने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। पीपल की गांठ को पीसकर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर खा लें। रोज़ाना ऐसा ही करें, इससे कुछ ही दिनों में सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अदरक की एक गांठ को कूटकर उसमें 1 चुटकी नमक मिला लें और दाढ़ के नीचे दबा लें। उसका रस धीरे धीरे मुंह के अंदर जाने दें। 5 मिनट तक उसे मुंह में रखें और फिर कुल्ला कर लें। मुलैठी की चाय पीने से भी सूखी खांसी में आराम मिलता है। इसे बनाने के लिए 2 बड़ी चम्मच मुलैठी की सूखी जड़ को एक मग में रखें और इस मग में उबलता हुआ पानी डालें। 10 से 15 मिनट तक भाप लगने दें। दिन में 2 बार इसे लें। आप देखेंगे कि आपकी सूखी खांसी धीरे धीरे समाप्त होने लगी है। दोस्तों, मेरे द्वारा बताए गए ये घरेलू उपाय आपको कैसे लगे, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताएं। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूलें, जिससे मैं आपके लिए ऐसी वीडियो और लाता रहूं। मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ। जब तक जय हिंद, जय भारत।